لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ناظرين الكرام، مجلس مذاكرات کے اس پروگرام میں آپ کا استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے ساتھ آج کے مذاکرے میں شریک مذاکرہ ہیں مولانا ظفر الحسن مدنی اور مولانا محمد اشفاق سلفی اور مولانا ولی اللہ سعیدی اور مولانا مفتی شکیل احمد سیتاپوری. آج کا موضوع ہے اسلامی خاندان کی تعمیر میں، اسلامی گھرانے کی تعمیر میں میاں بیوی کا کردار. اس سلسلے میں ایک حلقہ اس سے پہلے بھی ہو چکا ہے، یہ دوسرا حلقہ ہے جس میں ہم اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ اسلامی خاندان بنانے میں ایک میاں بیوی کا جو رول ہوتا ہے کہ آپس میں اچھے اخلاق اور اچھی معاشرت اور خوش مزاجی کے ساتھ رہنے کا بچوں پر کتنا اثر پڑتا ہے، اس کے بارے میں مولانا سے گزارش کروں گا کہ آپ قرآن اور حدیث کی روشنی میں مختصر طور پر بتائیں. قرآن پاک کی آیت بالکل معاشرے ہی کے مادے سے موجود ہے، وعاشرہن بالمعروف فإن کرہتموہن فعسى ان تکرہوا شیئا. بات بہت واضح ہے کہ وعاشرہن بالمعروف، ان کے ساتھ تم اپنی زندگی گزارو معروف کے ساتھ. یہ لفظ معروف جو ہے بہت ہی زیادہ جامع اور معنی ہے، یعنی ہر قسم کی بھلائی، عفو درگزر، کھلانا پلانا رکھنا، حشاش بشاس رہنا، ہر اعتبار سے یا ساری خوبیوں کے مجموعے کا نام کیا ہے؟ معروف. ہر اعتبار سے ان کے ساتھ بھلائی اور خیر کا معاملہ کیا جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرماتے ہیں اسی لیے کہ اے لوگوں، خیارکم خیارکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی. نبی علیہ السلام آپ ارشاد فرما رہے ہیں کہ اے لوگو، تم میں سے سب سے اچھا انسان وہ ہے جو اپنے اہل و عیال اور بال بچوں کے لیے اچھا ہو. اللہ، اگر اس حدیث پر غور کیا جائے، کسی ایک انسان کے، ایک مرد کے اچھے ہونے کا معیار رسول اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بیان کیا کہ اپنے اہل و عیال کے لیے اچھا ہو. جو اپنے اہل و عیال کے لیے اچھا نہیں ہوگا، غیروں کے لیے کیا اچھا ہوگا؟ پھر آپ نے اپنا اسوہ بیان کیا، وانا خیرکم لأہلی، میں تم تمام لوگوں میں سب سے زیادہ اپنے اہل کے لیے بہتر ہوں. یہ بھی نہیں کہا کہ میں بھی اپنے اہل و عیال کے لیے اچھے ہو اور میں بھی اپنے اہل و عیال کے لیے بہت اچھا ہوں، نہیں، بلکہ آپ نے شاطر میں وانا خیرکم لأہلی، تم تمام لوگوں میں سب سے زیادہ میں بہتر ہوں اپنی اہل و عیال کے لیے. یعنی ہم سے زیادہ کوئی اپنے اہل و عیال کے لیے اچھا نہیں ہو سکتا. یہ بڑی اہم چیز ہے. پھر آگے ممکن ہے اس کے علاوہ اور جو ہیں ہمارے مشائخ اور بیان کریں گے اس چیز پر. جی، اب آگے اللہ نے فرمایا یہ معاشرتی زندگی میں اگر ان کے اندر کوئی ایک دو باتیں ناپسند ہو، کہیں زبان کی تیز ہو یا کہیں شکل صورت میں معاملہ ہو، جی، تو ایسے موقع پر تم برداشت کرو، صبر کرو، صبر کرو. ممکن ہے کہ تمہارے اس صبر کی برکت سے تمہارے اس بیوی میں اللہ تعالیٰ نے بہت ساری خیر و برکت رکھی ہو. ایک چیزیں اگر ناپسند ہیں تو سینکڑوں چیزیں اس کے اندر اچھائیاں بھی ہو سکتی ہیں. اسی لیے ہمیں اسلام نے تعلیم دی ہے کہ کسی کی خوبی پر زیادہ نگاہ رکھو، اس کے عیوب پر زیادہ نگاہ نہ رکھو. تو اس نبی علیہ السلام سب کے لیے اسوہ ہیں، اور اللہ کے نبی علیہ السلام اپنے گھر والوں کے لیے کتنے اچھے تھے، حدیثوں کے اندر بہت ساری مثالیں ہیں، اور ممکن ہے ہمارے مشائخ اس کی طرف رہنمائی کریں. جی، واشروہن بالمعروف قرآن کریم کی ایک اور آیت ہے جیسا کہ آپ نے کہا، لیکن ولہن مثل الذی علیہن بالمعروف، یعنی سبحان اللہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے دونوں کے حقوق کا ذکر کرتے ہوئے کہا ولہن مثل الذی علیہن بالمعروف وللرجال علیہن درجہ. ذرا شیخ اشفاق صاحب اس پر روشنی ڈالیے. ہم تمام حضرات جانتے ہیں کہ اسلام جس ماحول میں آیا اس میں عورتوں پر بہت زیادہ ظلم و ستم ہوا کرتا تھا. عورت صرف مردوں کی شہوت رانی کا ذریعہ تھی، ہر طرح سے ظلم و ستم کرتے تھے. خود عرب میں جہاں اسلام نمودار ہوا اور اس کی کرنوں سے ساری دنیا منور ہوئی الحمدللہ، وہاں عورتوں کا وجود لا شے تھا، کوئی حیثیت نہیں تھی. یہ اسلام پہلا دین ہے جس نے ماں کی حیثیت سے،
बहन की हैसियत से, बेटी की हैसियत से, बीवी की हैसियत से औरतों को बहुत इज्जत थी। बल्कि पूरी एक सूरत ही सूरत निसा के नाम से, जो औरत से मौसूम है, नाजिल फरमाकर औरत के मकाम और मर्तबे को बुलंद फरमाए। अल्लाह, ऐसे प्रागंदा माहौल में कुरान की एक सूरत का औरतों के नाम से मौसूम होना, सूरत निसा औरतों की सूरत, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि इस्लाम ने औरत का मकाम बहुत ऊंचा है। लिहाजा ऐसे मौके पर रब्बुल आलमीन का ये फरमान आ रहा है बार बार मर्दों से आ रहा है, वाशरूहुन्ना बिल मारूफ, क्योंकि दुनिया हुस्न मुआशरत नहीं कर रही औरतों के साथ, जुल्म ज्यादती कर रही है, इबादत खानों में जाने पर पाबंदी है, नापाक वजूद उनका समझा जा रहा है, कहा वो तुम्हारी शरीक जिंदगी है। बिल्कुल हम पल्ला है तो वल्हुन्ना मिस्लुल लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ, उसमें बताया गया कि औरतों के भी हुकूक हैं और ये हुकूक मर्दों पर वाजिब हैं। ये नहीं कि आप अगर खिला रहे हैं, पिला रहे हैं, अच्छी रिहाइश प्रोवाइड कर रहे हैं तो आप एहसान कर रहे हैं, उनका हक है आप पर, आप वाजिब अदा कर रहे हैं, और वो अगर आपके तहीं कुछ कर रही हैं, अपनी औलाद के तहीं कुछ कर रही हैं, तो वो भी अपना वाजिब अदा कर रही हैं। मैं मौलाना की गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए जो आपने कहा वाशरूना बिल मारूफ, हुस्न मुआशरत की वजाहत मौलाना ने फरमाई और इस ताल्लुक से कुछ हदीसें भी पेश किए, ये हुस्न मुआशरत को ज़रा सी वजाहत हम नाज़रीन के सामने करना चाहते हैं कि हुस्न मुआशरत, बेहतरीन मुआशरत का क्या मतलब, जिंदगी उमदगी के साथ गुजारने का क्या मतलब, कि मर्द अच्छी रिफाकत बीवी के साथ अख्तियार करे, काम से लौटे, बाहर के वर्क से लौटे, घर में औरत समझे कि इंतजार कर रही है तो घर में जल्दी लौटे, लौटे तो काम के तकन को, गुस्से को घर से बाहर छोड़े, घर में आए सलाम करता हुआ आए, घर में दाखिले की जो दुआ है वो दुआ पढ़े, बीवी भी उसका मुस्कुरा कर इस्तकबाल करे, और इस तरीके से वो सब कुछ औरत को दे जो औरत से वो चाहता है। अगर ये चाहता है कि औरत मुस्कुरा कर इस्तकबाल करे तो ऐसा नहीं कि आभूषण कमतरिया बिल्कुल चेहरा बिछोड़े हुए उसी भी हालत में जा रहा है और सारा जाम गजब अपनी औरत के ऊपर डाल रहा है, वो आशिर हूं नबिल मारू, और खिलाए पिलाए, बल्कि हदीस में है एजा तईम था फातिमुहा वजह तसई था फकसुहा, जब खाओ तो खिलाओ, जब पहनो तो, इसका मतलब कि जितनी मरतबा मर्द खाए, इस हदीस की रोशनी में बाद उलमा ने कहा है, उतनी मरतबा खिलाए, या अगर वो खिला भी रही है अगर बैठ करके, तो एक लुकमा अगर मोहब्बत से मुंह में डाल देता है, हालांकि ये मुदावत है, मुमाजहत है, मियां बीवी में उल्फत और मोहब्बत का एक इजहार है, लेकिन चूंकि शरीयत ने कहा है कि हत्ता लुकमा तल्लती तजालुहा फी फमी मरातिक, अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस की तवील हदीस का एक टुकड़ा है कि एक लुकमा अगर आप बीवी के मुंह में डाल देते हैं, जो एक तरह के प्यार की अलामत है, लेकिन इसमें सदका का सवाब है, क्योंकि कुरान ने फरमाया वह आशरहुन्ना बिलमारूफ, तो ये हुस्न मुआशरत के अंदर दाखिल है। अब ये हुस्न मुआशरत नहीं है कि आप काम से फारिग हुए, 5 बजे ऑफिस से छूटे, तमाम दोस्तों की सर्किल में मजलिसों में बैठते हुए आए, 10 बजे 11 बजे रात को आप घर में दाखिल हुए, औरत सो चुकी है, अब आपने पूरा जाम गजब ढाला, मैं दिन भर खड़ता हूँ, तुम घर में आराम करती हो, फिर सो गई, मेरे आने का इंतजार नहीं किया, अब पूछिए सारी कयामत तोड़ते हैं। तो हुस्न मुआशरत का मतलब यह है कि अच्छी तर्ज रिहाइश, और एक दूसरा माना मुफसरीन ने लिखा है कि उर्फ आम में आदतन एक मर्द, अच्छा मर्द या तुम्हारे स्टेटस का जो मर्द, तुम्हारे जैसा मर्द अपनी बीवी के साथ, यानी तुम्हारी बीवी के साथ, तुम्हारी जैसी बीवी के साथ जो सलूक करता है वैसी सलूक करो, यानी अगर मिसाल के तौर पर हमारी कमाई अगर 10,000 रुपये है, तो हम देखें कि एक सही दिमाग सलीम उत्तबा आदमी 10,000 रुपये वाला, हमारी ये बीवी जो हमारे पास है, उस तरह की जो बीवी उनके पास है, वो अपनी बीवियों पर क्या खर्च करते हैं, बिल मारूफ यानी उर्फ आदत के मुताबिक, मतलब ये है, ये नहीं कि साहब आप 50,000 रुपये कमा रहे हैं और मामला ऐसा कर रहे हैं जैसे कोई 5,000 रुपये कमाने वाले। बाद लोग ऐसे होते हैं कि घर के बाहर तो बड़ी सखावत से काम लेते हैं और घर के अंदर पूरी बखालत से काम लेते हैं, बच्चों पर ये नहीं, अपनी बीवी के साथ बच्चों के मुआशरत के अंदर दाखिल नहीं है। बहुत अच्छा नुक्ता आपने बताया। हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अहम नुक्ते की तरफ इशारा किया, जिसमें औरत की एक तबीयी सिफत और उसका ख्याल करते हुए मर्द को ताकीद की कि इस्तौसु बिन्निसाई खैरा फइन्नहुन्ना खुलिखना मिन दुलइन अअवज। जी, इसके बारे में आप जरा बताएं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुभान अल्लाह कितनी अहम बात की तरफ इशारा फरमाया। अल्लाह ताला ने साख्त में दोनों के फर्क रखा है, मर्द को जरा कवि बनाया है और उसको मशक्क़त बर्दाश्त करने वाला बनाया है, बहुत सारी चीज़ों को झेलने वाला बनाया है। तो यहाँ पर यह बात भी किनायतन साबित है कि ज़रा नाजुक बनाया है खातून को, उसके अंदर नज़ाकत है, उसके अंदर लताफत है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं मिजाज के हवाले से कि बहुत जल्दी असर कबूल करने वाली होती है खातून, बहुत जल्दी कोई चीज़ होती है तो गमज़दा हो जाती है, बहुत जल्दी धोखा खा जाती है,
या कोई खुशी की बात होती है तो जल्दी से खुश हो जाती है वो। तो ये सारे जो पहलू हैं इसको निभाना है। इस्तौसु बिन्निसाए खैरा, औरतों के साथ मेरी वसीयत जो है वो तुम्हारे लिए है। तो इसका लिहाज अगर नहीं किया जाएगा तो हालात ठीक नहीं हो सकते। वही शौहर, बेहतरीन शौहर, जीरक शौहर है, मुस्लिम शौहर है, जो इन सारी चीज़ों का लिहाज करे। होता ऐसा है, जैसा कि बात आ भी चुकी है, कि अगर हिकमत के साथ घर में इस्लामी आदाब का लिहाज रखा जाए तो वो खातून जो किसी चीज़ पर भड़क जाती है, नाराज़ होती है, तो उसका वो नाराज़गी बहुत थोड़ी देर के लिए होती है। अब अगर शौहर उसको मसला बनाएगा तो मसला बन जाता है। अगर वो मसला ना बनाए, थोड़ा सा नरम पड़ जाए, तो वही औरत जो अभी उसको एहसास होता है फिर, और वो औरत तो बिल्कुल सीमाली कैफियत उसकी होती है। तो इसका लिहाज रखने के लिए कहा गया है। और अगर उसमें सख्ती बरती जाएगी, उसमें शिद्दत बरती जाएगी, तो सूरत हाल ये होगा जैसा फरमाया ना कि उसको तुम तोड़ दोगे। तो अब मसला ये है कि ये चीज है, इससे कैसे तुम इस्तेफादा कर सकते हो, कैसे इस्लाम की तालीमात की रोशनी में ज्यादा ज्यादा खैर उससे हासिल कर सकते हो। तो ये मर्दों को भी कहा गया है, खातून के लिए खास तरीके से इसलिए कहा गया है कि मर्द चूंकि कवि है, मर्द चूंकि कवाम है, वो जिम्मेदार है, कहीं उसके जरिए से जुल्म ना हो जाए। तो जुल्म को भी यहाँ रोकना है, तो प्यार और मोहब्बत और हिकमत के साथ इस काम को करना है। नाज़रीन किराम, हम एक वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, उस वक्त तक के लिए इजाजत दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन किराम, शुक्रिया आपका, आपके इंतज़ार का। हम इस्लामी ख़ानदान की तामीर में, इस्लामी घराने की तामीर में मियाँ बीवी का क्या किरदार है, इस मौजू के साथ आपके सामने हाजिर खिदमत हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हदीस आपने बताई, इस्तौसु बिन्निसाए खैरा फ़इन्नहुन्ना खुलिक़ना मिन ज़िलइन अअवज, यानी औरत की फितरत की तरफ इशारा फरमाया कि औरत की क्या फितरत होती है। इस सिलसिले में मौलाना ज़रा आप रोशनी डालें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मर्दों को ख़िताब करते हुए इस्तौसु बिन्निसाए खैरा, तुमको चाहिए कि मेरी नसीहत औरतों के बारे में भलाई करने की कबूल करो। अमरका से का ये वजूब का है। फिर नबी अलैहिस्सलाम ने औरतों से आने वाली उनकी आदात, उनकी कुछ फितरत या उनसे कुछ नकायस और खामियां जो रहती हैं, उन पर सब्र करने की अल्लाह के रसूल सल्लम ने इस हदीस में तलकीन की है। और उस सब्र करने को ऐसा मियार करार दिया कि अगर तुम सब्र से काम लोगे और उसको बर्दाश्त करोगे तभी तुम उससे फायदा उठा सकते हो। अगर तुम बर्दाश्त नहीं करोगे, सब्र से काम नहीं लोगे, तो कभी उससे फायदा उठा नहीं सकते। ये आपने तालीम दी है। फिर आपने तशबीह दिया कि फइन्नहुन्ना खुलिक़ना, क्योंकि इन औरतों को पैदा किया गया टेढ़ी पिछली से, और बल्कि बाद रवायतों से पता चलता है ये हड्डी जो सबसे टेढ़ी। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अगर तुम चाहते हो फायदा उठाओ तो उसको वैसे टेढ़ी ही रहने दो, हाँ सीधा करने की कोशिश ना करो। अगर तुम्हें फायदा पहुंचाना है तो उसके टेढ़ेपन के साथ तुमको फायदा उठाना है। फायदा क्या है? दीन दुनिया दोनों। लेकिन अगर तुमने उसको सीधा करने की, जैसे आपने कहा, बिल्कुल कोशिश करोगे नहीं, हम सीधा करके छोड़ेंगे, तो तुम सीधा नहीं कर सकोगे। और आपने फरमाया कसरोहा अब तलाक, उसके सीधा करने का मतलब है कि तुम तोड़ दोगे, यानी तलाक पड़ जाएगी, घर उजड़ जाएगा, बच्चे बेकार हो जाएंगे, तरह तरह के मफासिद पैदा होंगे। इसलिए तुमको अगर फायदा उठाना है तो उसी पर सब्र करो। और यही वो चीज है जिसको नबी अलैहिस्सलाम ने सही मुस्लिम की रवायत में दूसरे अल्फाज में इरशाद फरमाया कि ला यफरकु मुमिनुन मुमिनतन, कोई मोमिन मर्द कोई मोमिना औरत के साथ है न जुल्म करे, न ज्यादती करे, न उसको डराए, न उसको तरह की नापसंद करे, न उससे बुग्ज रखे, न उसको तरह तरह की धमकियां दे, जैसे हर बात पे बहुत सारे लोग तलाक दे दूंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, इन तमाम चीजों से मना करो। फिर आपने क्या फरमाया आगे? सब्र तहम्मुल, और या इस्लामी इज़्दवाजी जिंदगी गुजारने के लिए बेहतरीन किस्म का फार्मूला पेश किया कि इन वजद मिन्हा खुल्कन, अगर उससे कोई नापसंदीदा हरकत देखता है तो उस औरत की दूसरी खूबियां उसको
पसंद आ जाते हैं, इसीलिए उसे चाहिए कि सब्र और तहम्मुल से काम है। उसमें एक मौका पैदा होता है, क्या औरतें टेढ़ी होती हैं या उनमें टेढ़ है, इसे क्या साबित होता है? असल में इसके दो माने बताए गए, एक तो ये कहा जाता है कि वाकई टेढ़ी पिछली से पैदा की गई, तो लोगों ने जोड़ दिया कि आदम की टेढ़ी पिछली से पैदा की गई, समझिए ना। और दूसरा माना वो है कि नहीं, अल्लाह ने हजरत हव्वा को पैदा किया लेकिन फितरत में बड़ी कजी और टेढ़ापन, जिद, इस किस्म की हरकतें होती हैं। मैं जहाँ तक समझता हूँ, इसमें मुदाखलत कर रहा हूँ, आप जरा ज्यादा इल्म हैं। हाँ, यहाँ टेढ़ की बात नहीं है, यहाँ तो जिल की बात है, पसली से पैदा की। किसकी बात? पसली से पैदा की गई है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी हकीकत ज्यादा जानता है, पसली से पैदा की गई है। और अगर तुम उसको सीधा करना चाहोगे, यानी पसली टेढ़ी है, अगर सीधा करना चाहोगे तो वो टूट जाएगी। का मतलब ये है कि औरत से तुमको अच्छे अंदाज से बर्ताव करना है। जी जी। लेकिन इसका मनफी मैसेज नहीं जाना चाहिए कि औरत में टेढ़ होती है। एक बड़ी खूबी पसली की ये है कि वो जिस्म का सबसे बेहतरीन अज्व दिल की हिफाजत करती है, वो पसली। जी जी। तो पसली का जो मकाम आदमी के, इंसान के अंदर है तो वो टेढ़ी, लेकिन है बड़ी काम की चीज वो। तो ये जो मुस्बत पहलू है ये हमारे सामने रखना चाहिए। मैं मुदाखलत करूं, लेकिन बहरहाल आप ये समझ रहे हैं कि औरत को तशबीह दिया गया है। हाँ, हाँ। रसूल ने जिला से। जी जी, और जिला टेढ़ी होती है, तो वजह शबा मुशब्बा और मुशब्बा भी, औरत की तशबीह है पसली से, पसली की हड्डी टेढ़ी होती है, तो वजह शबा जो है वो तो बहरहाल मुशब्बा के अंदर है, लेकिन उसकी ये खामी नहीं है। देखिए, मैं जरा मुदाखलत करता हूँ, आप जो खामी समझ रहे हैं वो औरत की खूबी है। खूबी है वो, खूबी है वो, औरत की खूबी है। अगर वो कमजोरी ना हो, वो मनफी नहीं, वो सुकून और इत्मीनान शौहर को अता नहीं हो सकता। मेरे ख्याल से हम लोग कन्फ्यूज हो रहे हैं या सामईन को कन्फ्यूज कर रहे हैं। मौलाना ने सही नुक्ते की तरफ इशारा किया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ने महबूब अलैहिस्सलाम को पैदा किया। पैदा करने की नौयत क्या थी, जिस्म के किस हिस्से से निकली, ये हदीस बाज़ उलमा के नजदीक मुतय्यन करती है कि आदम की पसली से पैदा हुई। एक तो ये तौजीह है, दूसरी तो ये है कि नहीं, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन जानता है कि कैसे पैदा हुई, लेकिन आदम के जिस्म से निकली। मैं असल में ये कहना चाहता हूँ कि देखिए, फितरतन कमजोरी मर्दों में भी है और औरतों में भी है, दोनों को कबूल करना चाहिए। निस्बतन नबी साहब के कहने का मतलब ये है कि मर्दों के मुकाबले में अज़्म, हज़्म, जज़्म औरतों के अंदर कम है, और वो बात बात पे लखड़े, बात बात पे जिद, बात बात पे हट की जो कैफियत होती है, अगर आदमी उसमें इमोशनल बनेगा तो तलाक की नौबत आ जाएगी। तो ये असल चीज़ है कहा जा रहा है कि सिफत और उसके अखलाक और उसकी फितरत का ख्याल करते हुए, हाँ, शौहर को ताबून करना चाहिए। इस बात को अगर हम मान लें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को पैदा किया, मर्दों को भी औरतों को भी, कुछ खूबियाँ औरतों में बाज पहलू से हैं, कुछ खूबियाँ मर्दों के अंदर है, फितरी कुछ कमजोरी, कुछ टेढ़ापन औरतों के अंदर अल्लाह ने मर्दों के मुकाबले में किया है, जिसकी विदात आगे आ रही है, इन करे मिना खुलकन रज़िया मिना आखर। कुछ चीजें हैं खराब मगर अक्सर चीजें अच्छी है, वही इन करे तुम हुन्ना। इमाम ज़हबी ने किताबुल कबायर में एक वाक़ अच्छा लिखा है, एक सहाबी बहुत परेशान हाल अपनी बीवी की बदजुबानी की वजह से, उसके जिद और हट की वजह से परेशान होकर के अमीर उल मोमिनीन रज़ी अल्लाह उन्हु के पास आए कि चलता हूँ बीवी की शिकायत करूंगा, वो बुलाएंगे, उसको डांट पिलाएंगे। जब आया वो शख्स दरवाजे पे खड़ा हुआ अल्लाह से राजी हो, तो उसने देखा कि घर में खातून खाना बहुत ऊंची आवाज में बोल रही है, हजरत उमर फारूक अमीर उल मोमिनीन घर में बैठे हुए अपनी बीवी की बातों को सुन रहे हैं, और वो बोले जा रही है बहुत। काफी देर तक सुनने के बाद वो खामोशी के साथ वहां से लौटा। हजरत उमर रजी अल्लाह को एहसास हुआ कि लगता है कि कोई मेरे दरवाजे से आया और गया, फिर फौरन निकले, कहा कि लगता है कि तुम मेरे ही घर आए थे। कहा जी, किस लिए आए थे? कहा जवाब मिल गया, मैं आया था अपनी बीवी की बदजुबानी या उसकी जिद और हट की शिकायत करने के लिए, लेकिन जहाँ अमीरुल मोमिनीन के घर में जब औरत इतनी जुबान दराज हो तो हमारी और औरतों का क्या हाल बनेगा। कहा मेरे भाई सुनो, ये हमारी बीवी हमारे लिए खाना पकाती है तो जी, रोटी सेकती है तो जी, सालन बनाती है जी, हमारा घर साफ करती है जी, हमारे बच्चे को पालती है जी, हमारे लिए बिस्तर तैयार करती है जी। कहा इतनी सारी खूबियों वाली और इतने काम हमारे आने वाली बीवी अगर थोड़ा कुछ नखड़ा करती है, थोड़ा जिद कर रही है, थोड़ी ऊंची आवाज में बात कर रही है, मेरे भाई जिंदगी छोटी है, चलो बर्दाश्त कर लेते हैं, इससे रजियत बाकी रहेगी। अगर हर बात के पीछे पड़ोगे और बिल्कुल सीधा करना चाहोगे तो तोड़ डालोगे ना तलाक की नौबत। हम ये पूछते हैं दुनिया के मर्दों से, अपने आप से पूछते हैं कि क्या हम कम्प्लीट आदमी हैं? हर एतबार से क्या हम कम्प्लीट हैं? जब हम कम्प्लीट नहीं है तो हम अपनी बीवी को चाहें
कि एकदम मुकम्मल कंप्लीट हो, नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। जो फलाही साहब ने कहा है कि कजी की तरफ तो इशारा है मगर उसकी अहमियत की तरफ भी इशारा है कि वो बहुत अहम है, वरना ये क्यों फरमाया गया कि अगर इसको तोड़ दोगे तो घर बर्बाद हो जाएगा। बहुत सही। तो ये अहमियत जो है उसकी, वो इस इस्तेफादे अल्हम्दुलिल्लाह ये इस बात पर अब हम मुत्तफिक हो गए कि फितरी कजी होने के बावजूद भी वो हमारी जिंदगी की बहुत अहम जरूरत है, उसको बाकी रखना चाहिए। असल में हदीसों से जो माना मुतरशा होता है उस माना को कबूल करने में कोई गलत मैसेज नहीं जाता, और ये दुनिया भी जानती है औरतों का जिद और हट और उसके नाज नखरे दुनिया जानती है। एक बात और भी याद है, वो उसकी खूबी है। हाँ, लेकिन औरत की लताफत पहलू जाए। नहीं नहीं, वो नहीं, मुफ्ती साहब ने ठीक कहा कि वो फितरी कजी के बावजूद भी वो हमारी बुनियादी जरूरत है और वो हमारे लिए ऐसे ही प्रोटेक्टर है जैसे ये टेढ़ी पसली हमारे दिल के लिए होती है। ये अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप ये मसला ये हुआ कि शेख ने तावील की और शेख ने इनकार कर दिया कि हदीस में नहीं कि पिछली से पैदा की, फइन आवजहा आलाहा, अल्लाह सुब्हान व तआला सबसे टेढ़ी ऊंची वाली, इसका मतलब बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ ये बात थी कि एक औरत के साथ शौहर का कैसे तामल होना चाहिए और इस्लामी खानदान और घराना बनाने में उसका कितना रोल होना चाहिए। शेख मशहूर हसन सलमान हफिज़ुल्लाह शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द हैं, उन्होंने इस मसले में एक अहम नुक्ते की तरफ इशारा किया है। कहा कि अगर शौहर बीवी को अपने अकली हुज्जतों और अकली दलाइल की रोशनी में मुख्तने करना चाहे और उसको अपने मर्जी पर लाना चाहे तो हरगिज नहीं ला सकते, नहीं कर सकते, ये नामुमकिन सी बात है। औरत के जज्बात के साथ आप जो है तामुल कीजिए, दिल से तामुल कीजिए, वो आपकी बात मानेगी। उसके जज्बात का ख्याल कीजिए, उसके एहसास का ख्याल कीजिए जी। अगर आप अकल के जरिए आप उसको ये कहें वो कहें, नहीं, ये नहीं हो सकता। हर बात का काट है उसके, हर बात का काट है उसके पास। तो लिहाजा उसमें ऐसा होना चाहिए कि आदमी औरत के जज्बात, उसकी जज्बात और उसके ख्यालात, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिन कवाड़ी नहीं है जी, नबी करीम फरमाया, जब नबी रहता सम फरमाते हैं आयशा तुम कब गुस्से में रहती हो और कब तुम खुश रहती हो मुझे पता चल जाए, कितनी वाज़ेह बात। सुभान अल्लाह। अल्लाह रसूल क्यों कैसे, आपने फरमाया जब तुम खुश रहती हो तो रब्बे मोहम्मद कह के कसम खाती, और जब तुम्हारा पारा जरा गरम हुआ, गुस्सा हुई, कोई बात हमारे मिजाज के खिलाफ पड़ी तो हमारा नाम लेना गवारा नहीं, रब्बे इब्राहिम। तो उसमें तो हजरत आशा ने कितनी बात कर, तो बस यहाँ की बात होती, यहाँ की बात है, यहाँ की बात है। तो बहरहाल वो है अपनी जगह पर, लेकिन खैर वजह जार अल्लाह, हाँ एक कोताही है और वो भी फितरी है, अल्लाह ताला ने पैदा किया है, उसमें हमको कोई ऐब लगाने का नहीं। सही, बिल्कुल। नाज़रीन इकराम, इस हलके से ये बात साफ तौर पर वाज़ेह होती है कि मियां बीवी की हैसियत से और वालिदैन की हैसियत से एक मोमिन मर्द और एक मोमिन औरत पर क्या फरीजा है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और आपको इस्लाम की हिदायत पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, हमारे घर का माहौल इस्लामी बने और इस्लाम पर जिंदा रहें और ईमान पर हमारा खातिमा हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।